Hello dear students, I hope you people are doing well. So today I am going to discuss note making, which is question number 2 of your section A. Question number 1 I have already discussed, so today I am here with note making. So first of all, I'd like to tell you students that note making is super easy and you'll get 8 on 8, you'll get full marks if you'll be a little careful. So today I'll give you all the tips and tricks to prepare for note making at Sagar. So before we start, I'd like to tell you the definition and what is note making. So as children, basically note making is a means to capture the key ideas of a given passage in an easily readable, logically structured format. You know, it follows a structured format. And it is a means to capture the key ideas of a given passage. Thus, note making can be a wonderful tool to take notes in class, share notes with each other, and even revise for an exam. So now I'll tell you what all will come in note making, how you have to do it, and I'll tell you the marking scheme also. So you know, you will get an unseen passage of 400 to 500 words. मतलब आपको एक unseen passage दिया जाएगा जो 400 से 500 words का होगा and उसको ही पढ़ के आपको notes बनाने हैं. अब आप थोड़ा हम will talk about the marking scheme. So note making will be of 4 marks and summary will be of 4 marks. So in total it will be of 8 marks. Okay. So note making will be of 4 marks, in which the minor division will be title 1 mark, notes it should be minimum 4 headings and 4 subheadings will be of 2 marks, and you will also have to give keys to abbreviation with minimum 4, which will be of 1 mark. So 1 plus 2 plus 1, it will be 4 marks, and summary will be of 4 marks, content 2, expression 2. So I hope the marking scheme is clear, though I have already discussed this marking scheme in the paper pattern, but because I am teaching you note making, so I thought I'd tell you the, you know, marking scheme once again. So you will be getting a passage, an unseen passage, which will be of 400 to 500 words, in which you have to make notes. So in the note making, you have to give a title. Then you have to make notes. In those notes, you have to give 4 headings and subheadings. And last, you have to give the keys to abbreviation. Minimum 4 should be there. And after that, you have to write a summary or you can say 80 to 100 words. So we are moving forward. Tips to prepare for note making. So what you have to do, what are the do's and don'ts of note making, what you have to do, what not you have to do. So ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको समझना कि आपको note making कैसे करना है, because इसमें ज़्यादा marks नहीं कटते हैं, आपको easily 8 on 8 मिलता है अगर आपका format बिल्कुल proper है, आपने proper key points लिए हुए हैं and आपने बिल्कुल उसी हिसाब से notes बनाए हैं जिस हिसाब से इसका structure या format है. तो क्या हम क्या करते हैं, हम विल बी केयरलेस, हमको लगता है नोट मेकिंग तो हमको पैसे से देख के बनाना है, सो विल गो विल राइट इट आउट, सो इसमें बहुत डिफिकल्ट तो है नहीं, तो हम ध्यान नहीं देते हैं, तो कभी हम कीज़ टू अब्रीविएशन लिखना भूल जाते हैं, समटाइम्स वी लीव द टाइटल, समटाइम्स वी छोटी मिस्टेक्स करके हम अपने जो मार्क्स हैं वो गवा देते हैं. सो आपको ये सारी चीज़ें बहुत ध्यान में रखनी है कि बिकॉज इफ़ यू नो आपका रीडिंग सेक्शन जो होता है दैट इज़ ऑफ 20 मार्क्स, और अगर आपने ये 20 मार्क्स पूरे आपने ले लिए ना, आपको पूरे मिल गए, तो आपको फिर 90% लाने से कोई नहीं रोक सकता. यू विल फॉर श्योर गेट 90%, ये एकदम पक्का है. अगर आपको नोट मेकिंग में 8 नंबर मिल गए, और मैं इतना कह सकती हूँ कि अगर आपने रीडिंग पैसेज अच्छे से वो टिक्स टिप्स और ट्रिक्स आपने अच्छे से फॉलो किए और आपने उसी तरीके से वो पैसेज किया, तो आपके 12 ऑन 12 श्योर आएंगे, और 12 ऑन 12 नहीं तो 10 तो पक्का आने वाले हैं. तो अगर आप यहाँ पे 18 मार्क्स भी आपको मिल जाते हैं ना 20 में, तो आपके 90% फॉर श्योर यू विल बी गेटिंग. सो नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू द टिप्स टू प्रिपेयर फॉर नोट मेकिंग.
what you have to do, you have to prepare notes using phrases only, never use complete sentences. मतलब आपको जब भी नोट्स बनाने हैं तो नोट्स में जो आप टाइटल डालेंगे, देन आप हेडिंग्स डालेंगे, जो सब हेडिंग्स डालेंगे वो कभी भी कंप्लीट सेंटेंसेस में नहीं होगा. इट शुड बी इन द फॉर्म्स ऑफ फ्रेजेस. वो एक वर्ड भी हो सकता है, ठीक है, वो एक वर्ड में भी आप उस नोट मेकिंग को बना सकते हैं. लाइक आपका जो सब हेडिंग है वो सिर्फ एक वर्ड का हो सकता है, ठीक है, दो वर्ड्स का हो सकता है, लेकिन आपको पूरे पूरे कंप्लीट दो तीन लाइन के सेंटेंसेस नहीं रखने हैं. दैट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल. इसके अलावा आपको प्रॉपर इंडेंटेशन होना चाहिए, ठीक है, इंडेंटेशन बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए. मतलब आप कह सकते हो जहाँ पर जिस तरह से जब जहाँ हेडिंग देनी है, जहाँ पे जिस तरीके से सब हेडिंग देनी है, देन आपको समरी लिखनी है या कीज टू अब्रीविएशन लिखने हैं, वो बिल्कुल प्रॉपर फॉर्मेट पे इंडेंटेशन शुड बी प्रॉपर. इसके अलावा जो थर्ड पॉइंट है वो हमारा है, सब पॉइंट शुड बी लिमिटेड टू 5. मतलब जो आपके सब पॉइंट्स हैं वो 5 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए. मतलब इफ़ यू आर राइटिंग वन हेडिंग, तो जो सब हेडिंग है या जो सब पॉइंट्स हैं दैट शुड बी लिमिटेड टू 5 सब हेडिंग से ज़्यादा नहीं होने चाहिए. यू हैव टू कवर ऑल द वैल्यू पॉइंट्स. मतलब व्हेन यू रीड द पैसेज यू डोंट हैव टू रीड द पैसेज थॉरली. That I always, you know, tell you, reading section में मैंने आपको बताया है कि आपको बहुत thoroughly आपको passage को नहीं पढ़ना है और आप passage को divide कर लीजिए, ठीक है. Whenever you read the passage, आपको पता है कि आपको minimum 4 headings लेनी है, तो 4 sub headings देनी है, तो आप अपने passage को 4 paragraphs में divide कर लीजिए. सबसे easy तरीका यही है, क्योंकि आपने देखा होगा वहाँ पे numbering पड़ी रहती है, 1, 2, 3, 4, इस तरीके से नंबरिंग पड़ी रहती है. तो अगर वो 4 या 5 तक है तो आप उसको पूरा कवर करके 4 हेडिंग्स में कवर कर लीजिए. मतलब 2 पैराग्राफ का 1 पैराग्राफ बना लीजिए, जैसे भी आपको इजी लगता है वैसे कर लीजिए. और उसको बहुत थॉरली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मल सा रीड करिए. आप थोड़ा सा जब थोड़ा भी आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे, यू विल कम टू नो कि वॉट इज़ द पैसेज इज ऑल अबाउट और पैसेज किस बारे में बात कर रहा है. तो आपको एसेंस मिल जाएगा, वहाँ से आप टाइटल ले लेंगे. एंड जैसे ही आप टाइटल लेंगे तो आपको समझ में आएगा आपको इस टाइटल के बारे में लिखना है. यू नो, जैसे आपका एक टाइटल अभी मैं डिस्कस भी कर दूँगी, मान लो आपका साइकोलॉजी के बारे में टाइटल है या किसी साइंस लेसन के बारे में है या किसी डिजीज़ के बारे में है, तो ये डिजीज़ क्या है, क्यों होती है, क्या रीजंस हैं, कैसे क्योर किया जाए, आपके दिमाग में ये चीज़ें तुरंत आ जानी चाहिए. क्लियर? तो वो सारी चीज़ें आपके दिमाग में तुरंत होनी चाहिए. तो आपको यू हैव टू कवर ऑल द वैल्यू पॉइंट्स. तो जैसे आपने पहले 2 पैराग्राफ्स का अगर 1 पैराग्राफ बना करके आपने उसके नोट्स बनाना स्टार्ट किया, तो यू जस्ट आपको पता होना चाहिए कि जो मेन हेडिंग है वो क्या है, देन यू हैव टू राइट द सब हेडिंग्स. ओके, सो यू हैव टू कवर ऑल द वैल्यू पॉइंट्स, देन यू हैव टू राइट समरी इन कंप्लीट सेंटेंस. अब जो समरी आप लिखोगे वो एक पैराग्राफ में लिखोगे विच इज़ ऑफ 80 to 100 वर्ड्स, वो कंप्लीट सेंटेंसेस में होगी, वो एक पैराग्राफ में होगी. एंड ऑल्सो इट शुड बी शॉर्ट एंड ब्रीफ. मतलब इट शुड कवर ऑल, जो आपने नोट्स बनाए हैं उसी का एक छोटा सा जस्ट होना चाहिए समरी में. मतलब ऑल द यू नो वैल्यू पॉइंट शुड बी कवर्ड इन द समरी इन कंप्लीट सेंटेंसेस. सो आई होप दिस इज क्लियर. देन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, यू हैव टू अंडरलाइन द अब्रीविएशंस इन द नोट्स. नोट्स में आप जितने भी चीज़ों को अब्रीविएट करेंगे, जो भी अब्रीविएशन देंगे, देखिए आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट यू हैव टू राइट मिनिमम फोर abbreviation. If you will write, you will get 1 marks for sure. But provided that if you have only written the title and the keys to abbreviation, you will get 0. You have to make notes, then only you will get marks on, you know, keys to abbreviation and title. तो अगर आपने सिर्फ टाइटल और कीज टू अब्रीविएशन लिख दिए और आपको लगा कि आपको 2 नंबर तो मिल ही जाएंगे, 2 नंबर के लिए हम क्यों नोट्स बनाने में इतनी मेहनत करें, तो प्लीज़ आपको 1 भी नंबर नहीं मिलने वाला है. ये मैंने पहले भी बताया है, तो ये चीज़ दिमाग में रखिएगा. आप पूरी तरीके से लिखेंगे तभी वो कॉम्प्लीमेंट्री मार्क्स आपको मिलेंगे, अदरवाइज यू विल नॉट गेट दैट दोज मार्क्स. क्योंकि जब आपने नोट्स ही नहीं बनाए तो अब्रीविएशन किस चीज़ का, और जब नोट्स ही नहीं बनाए तो आपने टाइटल और समरी लिख करके, यू नो, टाइटल दे करके और कीज टू अब्रीविएशन किस चीज़ के बनाए हैं, तो वो बिल्कुल भी लॉजिकल नहीं है एंड उसमें पूरा मार्क्स आपका कटेगा. एंड जब भी आप अब्रीविएशन बनाएंगे उसे आपको अंडरलाइन करना है.
आप, मैंने बोला है ब्लू स्केच ले जाइए या डार्क ब्लू पेन ले जाइए, उसे डबल लाइन कर दीजिए, तो उसमें क्या होता है इंप्रेशन भी बहुत अच्छा पड़ता है और एटलीस्ट टीचर को या जो भी चेक कर रहा होता है बहुत ईजिली उसको दिख जाता है कि भाई ये अब्रीविएशन आपने बनाए हैं। तो कभी कभी क्या होता है जैसे आपने बहुत सारे अब्रीविएशन बना दिए, समझ में नहीं आ रहा है आपकी राइटिंग समझ में, तो अगर आप उसको अंडरलाइन कर देंगे तो विल कम टू नो कि हाँ हाँ दिस इज़ द अब्रीविएटेड वर्ड। तो वो हमेशा ध्यान रखिएगा, आप बिल्कुल उसको एकदम ध्यान से बनाएंगे कि उस जितने भी अब्रीविएशन आप लिखेंगे, 4 से ज़्यादा मैं तो कहूँगी कि आप मत बनाइए, बट आप जितने भी लिखेंगे उसको आप अंडरलाइन करेंगे, डबल अंडरलाइन कर लीजिए, सिंगल अंडरलाइन कर लीजिए, बट इट शुड बी हाईलाइटेड। इसके अलावा सो वेरी इम्पॉर्टेंट थिंग्स आर देयर, कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि आप जो भी अब्रीविएशन बनाएंगे वो कैसा भी हो सकता है, मतलब आपने अगर नोट का अगर अब्रीविएट किया है तो आप सिर्फ एन भी लिख सकते हैं, आपके खुद के नोट्स हैं भाई, आप किसी भी तरीके से उसको अब्रीविएट कर सकते हैं, आप स्टैंडर्ड अब्रीविएशंस को भी चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से बना सकते हैं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट यू हैव टू अब्रीविएट। और एब्रीविएशन करना थोड़ा सा दिमाग ऐसे चला के रखिएगा, जैसे आप मेकिंग अगर कर रहे हो तो आप पहला एक लेटर ले लीजिए, आप बीच का एक लेटर ले लीजिए और एक लास्ट का लेटर ले लीजिए और आप बना दीजिए अपना अब्रीविएशन। ऐसे नहीं कि आप बिल्कुल इलॉजिकल अब्रीविएशन कर रहे हैं, ऐसे मत कीजिएगा, बट दैट इज़ अप टू यू, आप किसी भी तरीके का अब्रीविएशन क्रिएट कर सकते हैं। लास्ट एंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट यू हैव टू प्रोवाइड द कीज टू अब्रीविएशन, ओके, यू हैव टू प्रोवाइड द कीज टू अब्रीविएशन। आपको एक की बनाना है, एक बॉक्स बनाना है जिसमें वो चारों, पहले तो आपको अब्रीविएशन लिखने हैं फिर उसके फुल फॉर्म लिखने हैं। क्लियर? सो आई होप दिस इज क्लियर। सो मूविंग ऑन, नाउ आई टेल यू द फॉर्मेट ऑफ नोट मेकिंग। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, आपको पहले टाइटल लिखना है। टाइटल पे एक मार्क्स होता है तो पहले आपको टाइटल लिखना है, फिर आपको एक नंबर वन डाल के, ये बहुत ध्यान रखिएगा, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो मेरा इंडेंटेशन है, द काइंड द फॉर्मेट आई हैव यूज्ड 1, 1.1, 1.1, 1, इस तरीके से मैंने लिया। और आप मेरा स्टाइल भी देख रहे होंगे कि पहले यहाँ पर 1 है तो इसके मिड से 1.1 शुरू हुआ है, फिर इसके मिड से 1.11 शुरू हुआ है। तो ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी आप अपनी हेडिंग से सब हेडिंग की तरफ स्विच कर रहे हो या सब हेडिंग से सब हेडिंग की तरफ स्विच कर रहे हो तो यू हैव टू यू नो शिफ्ट योर पॉइंट, मतलब आपको उसके मिडल से स्टार्ट करना है। जैसे यहाँ पर आपकी जो एक बॉर्डर लाइन खींची होती है ना, जब आपको आंसर शीट मिलती है तो वहाँ पर एक ऐसे करके यहाँ पर लाइन खींची होती है, तो उस लाइन के पहले आपने नंबर वन डाल दिया, आपने हेडिंग लिखी, जैसे आपने हेडिंग लिख दी, आपने कोई भी, आप कोई भी हेडिंग दे सकते हो, जैसे आपने नॉर्मल सी एक हेडिंग दे दी पोजिशंस, या फिर आपने प्रोकेस्टिनेशन, कोई भी दे सकते हो, बिजनेस के बारे में है या किसी बुक के बारे में है या किसी क्वालिटी के, कोई क्वालिटी के बारे में है, कुछ भी है, जैसे ट्रेवलिंग के बारे में है तो यू हैव गिवन द टाइटल ट्रेवलिंग, यू नो टाइप्स ऑफ ट्रेवलिंग, कुछ भी आपने हेडिंग दे दी तो वो हेडिंग बहुत छोटी होगी, क्रिप्स होगी, शॉर्ट होगी, ब्रीफ होगी। इसके बाद आप उसकी एक सब हेडिंग देंगे, सब हेडिंग भी फ्रेजेस में होनी चाहिए, कंप्लीट सेंटेंसेस आपको तीनों में से कहीं नहीं लिखने, अभी मैं एग्जांपल भी आपको दिखाऊंगी। इसके बाद नंबर टू, फिर आप हेडिंग लिखोगे 2.1, 2.2। अब जैसे मैंने यहाँ पे 1 लिखा है तो जो मेरी सब हेडिंग होगी वो हमेशा 1.1 होगी। अब जब हेडिंग से दूसरी हेडिंग पे चेंज करूंगी तब वो नंबर 2 आएगा, यहाँ पर नंबर 2 और 3 नहीं आएगा क्योंकि ये सब हेडिंग और सब हेडिंग हेडिंग का ही पार्ट है। तो जब भी 1 लिखोगे उसके बाद से 20 से ब्रेक करके 1.1, फिर 1.11, फिर यहाँ पर आएगा 2, ठीक है, फिर यहाँ पर आएगा 2 एंड देन 2.1, 2.2। समझ में आ रहा है? सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आप जैसे 1, 1.1 ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ पर आप 1.1 की जगह, आप 1.1 की जगह आप A1, A2 भी लिख सकते हो, या फिर आप कोई अलग सा आप कह सकते हैं, आप कुछ और भी अपने आप से दे सकते हो। जैसे मैं कहूँ, आपने मान लीजिए दे दिया ए, ठीक है, ए दे दिया एंड सब हेडिंग आपने दे दी ए ए वन, ए वन आपने हेडिंग दे दी। आप हेडिंग कैसे भी कहीं भी कुछ भी दे सकते हो, पॉइंट्स चेंज कर सकते हो, यहाँ पे ए लिख सकते हो, यहाँ ए वन लिख सकते हो, यहाँ पे ए टू लिख सकते हो, ऐसे यहाँ पे बी बी वन बी टू,
इसके अलावा आप यहाँ पे वन, यहाँ पर ए लिख सकते हो, यहाँ पर स्मॉल ए लिख सकते हो, और यहाँ पर रोमन में फर्स्ट या सेकेंड ऐसे लिख सकते हो। तो वो आपकी मर्जी है, आप कैसे भी बना सकते हो, मगर जो जो फॉर्मेट होगा वो इसी तरह का फॉलो होगा। द मोमेंट यू हैव कम्प्लीटेड द नोट, मतलब एक मार्क्स का टाइटल हो गया, ये जो पूरा आपका है ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपके नोट्स हो गए, ये आपका पूरा होता है दो मार्क्स का। इसके बाद आ गया आपका कीज टू एब्रीविएशन, वेट, यस, देन यू हैव गॉट द कीज टू अब्रीवेशन। इसके बाद जैसे ही आपकी ये आपके नोट्स खत्म होंगे, आप नीचे कीज टू अब्रीवेशन लिखेंगे, अपने नोट्स में ही कीज टू अब्रीवेशन जो भी अब्रीविएटेड वर्ड्स हैं उसको आप अंडरलाइन ज़रूर करेंगे, एक बॉक्स बना के कीज टू अब्रीवेशन लिखेंगे, जिसमें एक तरफ आप क्या लिखेंगे, एक तरफ आप अपने लेटर्स लिखेंगे जो भी आपका अब्रीविएटेड वर्ड्स हैं, और एक तरफ फुल फॉर्म लिखेंगे। उसके बाद एक समरी प्रोवाइड करेंगे आप, जो कि 80 to 100 वर्ड्स की होगी। तो आई होप दिस फॉर्मेट इज क्लियर। नाउ आई एम मूविंग ऑन टू द सैम्पल, एक सैम्पल आपको शो करके दिखाऊंगी जिससे आपको बहुत ईजिली पता चले। सो दिस इज द सैम्पल ऑफ नोट मेकिंग। तो जैसे कोई पैसेज है, द पैसेज इज ऑल अबाउट हेडेक, हेडेक के बारे में बताया गया है किस तरीके की हेडेक्स होती हैं, या उनके बारे में पूरा हेडेक के बारे में पूरा अच्छे से पैसेज को दिया हुआ है, तो आपको मेन एसेंस तो समझ में आएगा। तो आपने हेडिंग क्या दे दी, हेडेक अ कॉमन डिसऑर्डर, क्योंकि ये बहुत कॉमन डिजीज है, सबके साथ होती है, आपको भी है, हमें भी है, हेडेक इज अ वेरी कॉमन डिजीज। तो ये कॉमन डिसऑर्डर है, ठीक है, इट इज़ अ कॉमन डिसऑर्डर। तो आपने टाइटल दे दिया, आपका एक नंबर पक्का हो गया। अब आपको नोट्स बनाने हैं, तो नोट्स में आपने जब देखा जो पहला पैसेज है आपका, वो टाइप्स ऑफ हेडेक के बारे में है कि मतलब कितनी तरीके के हेडेक होते हैं, तो आपने क्या लिख दिया, टाइप्स ऑफ एच एक। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे इसमें अब्रीविएशन कर दिया हेडेक के लिए, ये हमेशा ध्यान रखिएगा, हेडिंग में आप कुछ भी लिखिए, जब आप टाइटल में आप कुछ भी लिखिए, जब आप हेडिंग दोगे, हेडिंग में आप अब्रीविएशन आप हेडिंग से ही स्टार्ट कर सकते हो, और जब आपने एक बार उसको अब्रीविएट कर दिया तो हर बार जब भी आप उसको लिखोगे तो आप उसी तरीके से अब्रीविएशन ही लिखोगे, उसका फुल फॉर्म नहीं लिख सकते आप। तो मैंने यहाँ पे नंबर वन पे क्या हो गया, टाइप्स ऑफ हेडेक, देखिए मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया है। अब मेरा आया 1.1, अब टाइप्स ऑफ हेडेक कैसे हेडेक होते हैं, टेंशन, माइग्रेन, कुछ हेडेक्स किसके वजह से होते हैं, टेंशन की वजह से होते हैं, कुछ भाई डिजीज होती है, किसी को माइग्रेन होता है। तो यहाँ देखिए मैंने कंप्लीट सेंटेंस नहीं लिखा है, ठीक है, कि बिकॉज ऑफ टेंशन या बिकॉज ऑफ माइग्रेन, तो ये बहुत ज़्यादा कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, आपको एकदम शॉर्ट मैंने एक वर्ड में उसको पूरा कंप्लीट कर दिया है। अब हम नीचे आएंगे, नीचे है आपका 0.2 जो कि आपका टेंशन एंड माइग्रेन है। आप थोड़ा सा सेकेंड पैराग्राफ में आप कह दीजिए टेंशन और माइग्रेन हेडेक को थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है, किस क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, तो क्या है, पेन इन नेक एंड शोल्डर्स। देखिए बहुत ही शॉर्ट सेंटेंस मैंने लिखा है, एकदम फ्रेजेस फॉर्म में लिखा है, वन साइडेड इरिटेशन इन हेड, तो ये क्या टेंशन का कारण होता है या माइग्रेन क्यों होता है, तो यहाँ पर मैंने, और उसके अलावा मैंने यहाँ पर एंड का को अब्रीविएट कर दिया जो कि एक स्टैंडर्ड अब्रीविएशन है, और एच एक तो मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, तो दो हो गए। तीसरे पे हम आ गए सिम्टम्स एंड कॉजेज, अब क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, तो इसको भी मैंने एक एक वर्ड में ही क्लियर किया है, देख लीजिए आप, ड्राइविंग, हार्मोनल इम्बैलेंस और स्ट्रेस। तो यहाँ पे नहीं है कि इट कॉजेज बिकॉज ऑफ स्ट्रेस, बिकॉज वी हैव यू नो वी ड्राइव लॉन्ग आवर्स ऑफ ड्राइविंग एंड ऑल, तो मतलब लंबे लंबे सेंटेंसेज आपको नहीं लिखने हैं, आपको एकदम शॉर्ट फॉर्म में लिखना है ताकि हमें भी समझ में आ जाए दूसरों के। नोट्स का मतलब ही यही होता है कि बिल्कुल लॉजिकली स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में आप छोटे फॉर्म में चीज़ों को लिख लीजिए ताकि हमें सिर्फ उसको पढ़ के पूरे पैसेज का एसेंस मिल जाए। अब आ जाते हैं हम फोर्थ पे, फोर्थ पॉइंट है हमारा क्योर एंड ट्रीटमेंट। अब ट्रीटमेंट को मैंने अब्रीविएट करके शॉर्ट फॉर्म में कर दिया है, तो यहाँ पर इसको मैंने अंडरलाइन किया है। अब क्योर कैसे हो सकता है, सेल्फ केयर ऑफ आइस पैक, मतलब आप आइस पैक रखिए। इसके अलावा इनटेक ऑफ मैक्सिमम फ्लूइड, अब मैक्सिमम को भी मैंने अब्रीविएट कर दिया है, तो इस तरीके से मैंने छोटे छोटे फॉर्म में, ये मेरा चार हेडिंग्स हो गई, और सब हेडिंग्स आप दो हेडिंग मिनिमम सब हेडिंग्स दीजिए दो,
और चार से सब चार मेन हेडिंग्स दीजिए, चार आपको देना है, चार से कम दोगे तो आपको पूरे दो नंबर नहीं मिलेंगे। जैसे ही मेरे नोट मेकिंग खत्म होता है, नोट्स मेरे खत्म होते हैं, तो मैंने नीचे क्या दिया है, कीज टू अब्रीविएशन। अब यहाँ बॉक्स बनाना चाहें बॉक्स बना देंगे, मिनिमम चार थे तो हेडक एंड ट्रीटमेंट और मैक्सिमम। तो ये मेरे हिसाब से, मेरे को मुझे लग रहा है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं हमारी समरी पे। अब आप एक बार समरी पे ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पे बहुत कम शब्दों में पूरे पैसेज का एसेंस बता दिया। आई हैव यू नो गिवन अ जिस्ट ऑफ द यू नो पैसेज कि हेडेक इज़ अ वेरी कॉमन डिजीज इन मॉडर्न एज, इट इज़ कॉज्ड ड्यू टू बॉडीली पॉस्चर, लॉन्ग आवर्स ऑफ सिटिंग, वर्किंग ऑन डेस्क, ड्राइविंग कंटिन्यूअसली, हार्मोनली। मतलब जो भी मेरे नोट्स में है उसी को मैंने समराइज किया है, आप कुछ और अलग से नहीं लिखेंगे। इसके अलावा देखिए लास्ट में यहाँ पर, मतलब मेरा स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक जो जितने नोट्स हैं वो पूरा कवर हो गया है इसमें। तो इस तरीके से आप एक अच्छी सी समरी दे देंगे, और अगर आप इस तरीके से नोट मेकिंग अपना करेंगे तो आपको पूरे 8 में 8 मार्क्स मिलने से कोई नहीं रोक सकता। सो आई होप दिस इज़ क्लियर एंड दिस वीडियो विल बी यूजफुल फॉर यू चिल्ड्रेन। सो प्लीज़ इफ़ यू नीडेड समथिंग एल्स डू कमेंट, एंड इफ़ यू डिसलाइक प्लीज़ हिट द डिसलाइक बटन, एंड प्लीज़ गिव योर कमेंट सो दैट आई कैन इम्प्रूव अपॉन। सो आपके जो भी कमेंट्स हों प्लीज़ आप दीजिए। थैंक यू सो मच चिल्ड्रेन।